हेलो गाइस, तो ये है खांसी को सिरप। काश का खांसी को सिरप 100 ml का सिरप आता है। आपको गाइस इसमें आयुर्वेदिक मेडिसिन खांसी को गुड़ व उपयोग खांसी को सिरप को गुनगुने पानी के साथ, इसको मतलब कि गुनगुने पानी के साथ लेना। सेवन करने से जीवन या जीड़, जुकाम खांसी, गाइस जुकाम खांसी आदि रोग मतलब जुकाम खांसी आप जानते हो शीघ्र नष्ट हो जाते हैं। और वंशलोचन और अभ्रक भस्म होने के कारण फेफड़ों को साफ करता है। फेफड़ों आप जानते हो, जो आपकी नली फेफड़ों साफ करता है। हृदय को मजबूत करता है, जो हमारा हृदय है वो धड़कता है उसको मजबूत करता है। जमे हुए कफ को पिघलाकर, मतलब कि गाइस आपका कफ है जो आप थूकते हो उसमें कफ निकलता है, उसको पिघलाकर बाहर निकालता है। ये आपको खांसी को आयुर्वेदिक मेडिसिन सिरप बहुत फायदेमंद है गाइस। ये आपको मिल जाएगा 80 रुपये का मात्र, आयुर्वेदिक फार्मेसी। और गाइस काश का खांसी को सिरप। और गाइस इसके हैं आपके मुलेठी 50 ग्राम गाइस, सूथी 50 ग्राम, लवंगा 50 ग्राम, लवंग 50 ग्राम, पीपली सुंगा 50 ग्राम, तलिस्पत्र 50 ग्राम, ब्लैक पाउडर 50 ग्राम गाइस, ब्लैक पाइपर 50 ग्राम, वेनस लोचन 50 ग्राम गाइस, दालचीनी 50 ग्राम, अदरक बासम 50 ग्राम गाइस, काकरासी की 50 ग्राम गाइस, खातमी 50 ग्राम गाइस, खूबकला 50 ग्राम, मुनक्का तो आप जानते हो गाइस, मुनक्का जो भूरे भूरे वाइट गोल गोल तरह के होते हैं, मुनक्का तो गाइस बहुत फायदेमंद है। मिश्री, वाइट वाली मिश्री, खाने वाली मीठी सिरप गाइस, इसका बहुत फायदेमंद है ये सिरप। आप 5 ml टू 10 ml 3 टाइम में डे में आपको एक पूरे 24 घंटे में आपको गाइस 5 ml 10 ml 3 टाइम लेना है, सुबह दोपहर शाम। बहुत बढ़िया सिरप है गाइस, खांसी को सिरप।